कप सिरप में हुई मौत के मामले में प्रदर्शन देखने को मिला। मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में किया गया प्रदर्शन। डॉक्टर्स और केमिस्ट ने प्रदर्शन किया है। तो कप सिरप में हुई मौत के मामले में प्रदर्शन देखने को मिला है। मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में प्रदर्शन किया गया है। डॉक्टर्स और केमिस्ट ने प्रदर्शन किया है। तो आपको बता दें कि 10 से ज्यादा मासूम बच्चों की अब तक मौत हो चुकी है कप सिरप की वजह से। कई राज्यों में कप सिरप को बैन भी कर दिया गया है, उसके उत्पादन पर रोक लगा दी गई है। वहीं मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में डॉक्टर्स और केमिस्ट ने प्रदर्शन किया है कप सिरप के मामले को लेकर। तो कप सिरप में हुई मौत के मामले में यह प्रदर्शन किया गया है मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में।